देख सकते हैं कि मैं इनको थोड़ा सा दाना और पानी पिलाने की कोशिश कर रहा हूँ। ये अभी सीख रहे हैं, पर इनकी शायद चोंच के हिसाब से काफ़ी मोटे हैं। कोशिश तो ये कर रहे हैं, मुझे तो कोई आइडिया नहीं है कि कैसे अब ये फीड इनको कराई जाए। बट अभी तो ये दो निकले हुए हैं बहुत प्यारे से। एक इसके भी नीचे रखा हुआ है, पर मामा चिकन अभी थोड़ा सा गुस्से में, क्योंकि उनके हमने बच्चे बाहर निकाले हुए हैं। और ये माशाल्लाह खाने की कोशिश कर रहे हैं, तो उनको क्या खिलाया जाए। वाह, ये देखिए मेरे हाथ पे ये बैठ गया। लगता है इनको सर्दी हो रही है इनके। उप्स, देखें मामा चिकन गुस्सा हो गई। उन्होंने शायद इनकी आवाज़ सुनी, इस वजह से आई थिंक ये देखें ये छुपने की कोशिश कर रहा है। मुझे लगता है कि इतने चूज़ों के कदम। पहली बार ये छुपने की कोशिश कर रहा है, शायद इसको सर्दी लग रही है अपनी मम्मा के लिए, मम्मा के पास जाने के लिए। चलो इनको छोड़ आते हैं अपनी मम्मा के पास। खाओ खाओ खाओ। ये पहली बार मेरे हाथ से खा रहे हैं। ये थोड़ा सा शरारती लग रहा है मुझे। इनको शायद सर्दी लग रही है या कुछ तो हो रहा है कि आपस में उन्हें चिपके हुए हैं थोड़ा सा। ओए, मैं चाहता हूँ कि ये काफ़ी छोटे हैं तो उनको मैं बाहर ना निकालूं। एक दो दिनों के बाद जब सारे निकल आए तो उनको मैंने फिर छुपने की कोशिश कर रहे हैं। अब इनको अपनी मम्मा के पास जाना। ये देखो ये भी छुपने की कोशिश कर रहा है। चलो हम इनको अपनी मम्मा के पास छोड़ देते हैं। मम्मा जी करिए आपकी अमानत। ओ ये छोटू गाइस, आप फिर इनके मेरे को नाम सेलेक्ट करके देने हैं। अभी तो ये माशाल्लाह 3 निकले हैं भाई, एक इसके पीछे छुपा हुआ है। उस लिहाज से अभी अपनी मम्मा के पास अंदर छुप जाए। वो देखो वो देखो वो देखो वो देखो हमारा शरारती। इसके लिए कोई अच्छा सा नाम सोचना है, ठीक है। लाइक करना, सब्सक्राइब करना। थैंक यू सो मच।